ऐसे साउंड्स जो सिर्फ आपने वीडियोस में सुने हैं और आप भी चाहते हैं उन्हें अपने वीडियोस में लगाना और आपको पता नहीं कहाँ पर जाके उसे सर्च करें और क्या टाइप करना पड़ेगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कहाँ से उस साउंड्स को आप ले सकते हो। तो जाना है आपको इस वेबसाइट्स पर जहाँ पर आपको सारे साउंड्स देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर मेम्स के नाम से एक अलग कैटेगरी बना रखी है जहाँ पर जो ट्रेंडिंग्स में आजकल चल रहे हैं वो सारे अलग से यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएंगे। तो उस साइट का नाम जानने से पहले दोस्तों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर दो अपने दोस्तों के साथ। तो उस साइट्स का नाम है माई इंस्टेंस।